ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः पुष्णे नमः ॐ किरण्य करवाय नमः ओ मारचे नमः ओ मादित्यये नमः ॐ शवित्रे नमः य नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ अर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मृचे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ माचे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सात्रे नमः य नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मृचे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः य नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सावित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सावित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ कगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः य नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ गगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ किरण्यकर्बाय नमः ॐ मर्चे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ नरवे नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ बाणवे नमः ॐ कगाय नमः ॐ भूष्णे नमः ॐ ्यकर्बाय नमः ॐ माचे नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ मार्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्रीसवित्रसूर्यनारायणाय नमः